हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों एसएससी के द्वारा आधी रात को, जी हाँ दोस्तों, एसएससी ने आधी रात को दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल इसकी टाइपिंग टेस्ट हुआ था दोस्तों। इसका रिजल्ट जारी कर दिया गया। जी हाँ दोस्तों, करीबन रात 10-11 बजे के करीब ये रिजल्ट जारी किया गया है। एसएससी के द्वारा दिल्ली पुलिस के अंदर हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की भर्ती चल रही, जिसका कि टाइपिंग टेस्ट हो चुका था। अब उसका जो ना रिजल्ट दोस्तों जारी किया गया है। तो इस वीडियो में बताऊंगा रिजल्ट आप कैसे देख सकते हैं। वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा दोस्तों, ताकि आने वाली हर लेटेस्ट जॉब इन्फॉर्मेशन आपके लिए रेगुलर क्लासेज, करंट अफेयर क्लासेज और छोटी से छोटी न्यूज़ आप सभी को मिलती रहे। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन जरूर कीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप पर जैसे ही आप इस लिंक को खोलेंगे तो आपको यहाँ पे सीधा देखिए भर्ती का पूरा प्रोसेस दिखाई यहाँ पे दे रहा है। आपको डायरेक्ट यहाँ पे नीचे जाना, जहाँ पे लिंक मिलेगा आपको पीडीएफ फाइल का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट। यहाँ पे इस रिजल्ट पर जैसे ही दोस्तों हम क्लिक करेंगे, एक सेकंड रुकिएगा दोस्तों, यहाँ पे इस लिंक पर क्लिक करने के साथ ही दोस्तों एक सेकंड रुकिएगा यहाँ से। तो दोस्तों ये आपकी पीडीएफ डाउनलोड हो चुकी है। आपको करना क्या है, 25 पेज की पीडीएफ है दोस्तों। यहाँ पे आपके रोल नंबर दिखाए गए हैं, देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये आपके रोल नंबर जो है दोस्तों दिखाए गए हैं, पेज 1 से पेज 25 तक आप ये देख सकते हैं। उसके बाद आपको दूसरे पेज पर जाना, तो दूसरा पेज, तीसरा पेज, यहाँ पे इस तरीके से आप देख सकते हैं। अपने भी 2 भाइयों का, 2 साथियों का दोस्तों अभी तक यहाँ तक चयन हो चुका है दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के अंदर। देखते हैं अब उनका जो ना डीवी वगैरह, मेडिकल वगैरह जो फाइनल के बाद जो लिस्ट ऑफ लगेगी दोस्तों, क्या उसमें ये दोनों जगह बना पाएंगे, क्योंकि बहुत ही अच्छे नंबर दोस्तों उनसे भी क्या है जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। और भी कई बच्चों के मैसेज दोस्तों आए थे, लेकिन 2 का तो कन्फर्म अभी तक जो है दोस्तों अच्छा स्कोर इसमें रहा था। वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी को पता चल जाए दोस्तों जिसने भी ये स्किल टेस्ट दिया था। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।